बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 23 जनवरी हफ्ता के रोज़ मुल्क भर में मौसम कैसा रहेगा, महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन रिपोर्ट लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज हफ्ता के रोज़ 23 जनवरी कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, बलाई खैबर पख्तूनख्वा और खित्ता पठवार में मतला अबर आलूद रहने के साथ बारिश और पहाड़ी इलाकों में बर्फ़बारी का इम्कान है। तहम मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। पंजाब के बाद मैदानी इलाकों और बालाई सिंध में धुंध छाए रहने का इम्कान है। तहम धुंध की शिद्दत में काफ़ी कमी रहेगी और दिन के वक्त धूप निकली रहेगी। नाजरीन, आज पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा समेत मुल्क भर में तेज़ और ठंडी हवाएं चलेंगी, जिसके बायस सर्दी की शिद्दत में इजाफा होगा। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में इस वक्त मिट्टी के तूफ़ान चलने का सिलसिला जारी है, जबकि कराची और मलिका इलाकों में भी आज तेज़ और गर्द आलूद हवाएं चलने की तवक्को है, जिसके बायस सर्दी की शिद्दत में इजाफा होगा। आने वाले दिनों में पंजाब और सिंध में धुंध की शिद्दत में काफ़ी हद तक कमी रहेगी और दिन के दौरान धूप निकली रहेगी। तमाम सूबों के मौसम पर तफसीली बात की जाए तो आज हफ्ता के रोज़ पंजाब के इलाकों जेहलम, अटक, खित्ता पठवार, गुजरांवाला, सियालकोट, नारोवाल, हाफसाबाद, गुजरात और मलिका इलाकों में बारिश का इम्कान है, जबकि लाहौर डिवीजन्स और सरगोदा डिवीजन्स में भी इक्का दुक्का मुकामात पर बूंदाबांदी या हल्की बारिश के मामूली चांसेस मौजूद हैं। जबकि फैसलाबाद, टोबा टेक सिंह, उकाड़ा, मुल्तान, बहावलपुर, बहावलनगर, खानेवाल, साहिवाल और रहीम यार खान में सुबह के औकात में इक्का दुक्का मुकामात पर धुंध हो सकती है। आज सुबह बलूचिस्तान के ज़्यादातर मुकामात पर मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। आज हफ्ता के रोज़ रावलपिंडी, इस्लामाबाद और मलिका इलाकों में मतला अबर आलूद रहने के साथ साथ बारिश का इम्कान है। सुबह सिंध में आज सुबह सिंध के भी बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। तहम सक्खर, लाड़काना, शहीद बेनज़ीराबाद और मलिका इलाकों में सुबह के औकात में धुंध हो सकती है। आज सुबह खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों दीर, चतराल, सवात, कोहस्तान, बोनीर, एबटाबाद, मानसहरा, मालाकंड, मर्दान, सवाबी, नौशहरा, करम, कोहाट, करक और मलिका इलाकों में मतला अबर आलूद रहने के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। तहम सूबा के दीगर अजला में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और मलिका इलाकों में ज़्यादातर मुकामात पर आज मतला अबर आलूद रहने के साथ साथ बारिश और बर्फबारी का इम्कान है। पिछले 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि बालाई इलाकों में मतला अबर आलूद रहा। पंजाब के बाद मैदानी इलाकों में धुंध छाई रही। इस दौरान मालम जब्बा में 2 मिलीमीटर बारिश और 1 इंच बर्फबारी भी रिकॉर्ड की गई। पिछले 24 घंटों के दौरान सबसे कम दर्जा हरारत लेहा, स्कर्दू, अस्तोर -11, जबकि गोपस में -10 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। नाजरीन, ये थी मौसम के हवाले से ताज़ा